आइए 49 सेकंड की वीडियो को देखिए, बहुत ही प्यारी वीडियो है। वीडियो अगर अच्छी लगे लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करिए। देखिएगा क्या एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं ये ट्यूब को काट कर गोलाई में से लगाकर क्या एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। टूटे हुए पीवीसी पाइप को हमें लगता है जोड़ने का काम किया जाएगा। वेरी गुड। टूटे हुए पीवीसी पाइप को जोड़ने का काम किया गया है इसमें।